ओके गाइस, सो वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग ऑफ HDD कस्टम्स। और आज का ये कस्टमाइजेशन नहीं है, ये एक और परफॉर्मेंस ब्लॉग है जिसे हम पहले से मेंशन करते आए। परफॉर्मेंस स्टेज 1, स्टेज 2, स्टेज 3। तो अभी ये स्टेज 3 की बारी है। अब मैं अपना इंजन खोल रहा हूँ। अब तक मैंने इंजन को हाथ नहीं लगाया था। तो हुआ क्यों कि मुझे ऑयल चेंज करना था अपने बाइक का, तो मैंने ऑयल ड्रेन आउट किया। और ऑयल ड्रेन आउट करके मैंने सोचा कि लेट्स डू दिस स्टेज 3 परफॉर्मेंस का काम शुरू करते हैं। इसमें मैं ऊपर नहीं जा रहा हूँ, नीचे से शुरू कर रहा हूँ। पहले अपने क्लच पे से यूज़ शुरू करूँगा। तो मैं क्या कर रहा हूँ, अपने क्लच ऑयल तो ड्रेन आउट किया है, अभी क्लच खोलना है। तो इंजन गार्ड निकालना होगा, बिकॉज ये जो मेरा दूसरा डिज़ाइन है इसमें क्लच डायरेक्ट ओपन नहीं कर पाऊँगा। मैं मेरे ओल्ड डिज़ाइन में ओपन कर पाता था। तो पहले ऑयल प्रॉपर निकाल लूँ। एक है ये इंजन गार्ड से मैं अपना ऑयल चेंज कर सकता हूँ प्रॉपरली, ऑयल फिल्टर निकाल सकता हूँ, लेकिन क्लच कवर नहीं खोल सकता। तो अब क्लच कवर खोलना है तो ये इंजन गार्ड निकालूंगा और क्लच कवर खोलूंगा। और इसमें मैं मोस्ट प्रॉब्ली करने वाला हूँ क्लच लाइटनिंग। तो जैसे विकी ने मुझे बोला था कि क्लच खोल के हम लोग क्लच लाइटनिंग करेंगे। तो विकी थोड़ा बीमार है, तो वो आएगा तब तक मैं ये सब खोल खा के रखूँगा। और मैं जो ऑयल डालने वाला हूँ कुछ नया है, पहले मोटिव यूज़ करने का, अभी मैं कुछ दूसरा ऑयल डाल रहा हूँ। तो वो जो भी होगा वो अगले ब्लॉग में होगा, वो ऑयल का अलग ब्लॉग बनाऊंगा मैं। सो दिस इज द कंडीशन ऑफ माय ऑयल फिल्टर विच इज बीन प्रॉपर्ली स्क्रूड अप। बहुत ही बुरी हालत है। It was time to change it. Because of changing this position of exhaust, मैंने अपना क्रैश गार्ड निकालने का सिस्टम काफ़ी इजी कर लिया है। तो पहले काफ़ी दिक्कत होती थी इस तरफ, क्योंकि एग्जॉस्ट बीच में लड़ता है तो खोलना फिटिंग करना बहुत ही परेशानी का काम होने का। और अभी एग्जॉस्ट मेरा ऊपर चला गया तो ये काफ़ी सिंपल हो गया। तो अब हम क्लच कवर खोल के निकालेंगे बाहर और फिर इसके खेलेंगे, देखेंगे क्या होता है। चाहिए 8 mm का बॉक्स पाना। तो अभी सारे बोल्ट खुल चुके हैं। ऑयल कूलर का जो पाइप है उसका भी 17 नंबर का स्पैनर लगा खोल दिया और नट को वापस वहीं लगा दिया कि मिसप्लेस ना हो। अंदर वाशर्स आते हैं, तो वो सब मिसप्लेस ना हो इसलिए लगा दिए, सब सिस्टमेटिकली रख दिया यहाँ पर। अब ठोकना तो नहीं चाहिए, ऐसे आ जाएगा, शायद जोर लगाना पड़ेगा। होपफुली पैकिंग सही से निकले तो अच्छा होगा, बिकॉज पैकिंग महंगी है और मुझे लगता है पैकिंग सही है। शायद पैकिंग चेंज करना पड़ेगा, जो भी होगा। सो गुड न्यूज़ इज पैकिंग फट चुकी है, तो अभी हमें इसे नया ही डालना होगा। एंड इंजन इज बीन ओपन अप, एवरीथिंग इज नीट एंड क्लीन, बिकॉज मैं जो ऑयल यूज़ करता हूँ प्रॉपर ड्रेन आउट टाइम टू टाइम करता हूँ और कोई कसर नहीं छोड़ता इसमें, और इसमें भी कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। ओके गाइस, तो अभी से खोलने का समय है और 10 का बॉक्स लेके
ओके गाइस, सो दिस इज़ क्लच बेल। इसे क्लच बेल कहते हैं, क्लच हाउसिंग कहते हैं। सो अभी ये सेंटर बोल्ट खोलने के बाद ही प्लेट्स बाहर आएंगे। सो अभी सेंटर बोल्ट जो हिमालयन का है ये नॉर्मल डायरेक्शन में खुलता है और बंद होता है, जैसे लेफ़्ट में ओपन होगा और राइट में लॉक बंद होगा। सो अभी इसे मैं खोलता हूँ। मेरे पास फुल प्रूफ टूल्स नहीं है, लेकिन मैं ट्राई करूँगा टूल्स गैदर करने के। पहले टूल्स ढूंढूंगा, मिलते हैं, नहीं तो फिर मैं अपने तरीके से खोलूँगा इसे। ओके गाइस, सो नियरेस्ट मैकेनिक जो मेरे दोस्त है उनके पास से मुझे ये स्पैनर मिला है। ये स्पैनर जो यहाँ पर लॉक करेगा अंदर हंडी को, और फिर मैं इसे खोलूँगा सेंटर से। अभी इसका एक्चुअल में नाम क्या है मुझे भी नहीं पता रियली, लेकिन जो लोकल मैकेनिक है उनकी भाषा में इसे कहते हैं तंगड़ी पाना। इट लुक्स लाइक चिकन लेग, सो इट्स नोन एज तंगड़ी पाना। किसी को इसका एक्चुअल नाम पता तो प्लीज़ इनबॉक्स करें, मैसेज करें। अभी इसे क्या करना होगा, जो यहाँ के बोल्ट है 6 mm के है, तो मैं भी इनमें एक स्पेसर क्रिएट करूँगा लंबे बोल्ट लेके, और इसे लॉक करेंगे। तो मेरे पास नट्स बोल्ट्स हर टाइप का साधन एवरी टाइम रेडी रहता है, तो आई डोंट हैव मच इशू। बाकी जो इस चीज़ को DIY ट्राई करना चाहते हैं, डू इट योरसेल्फ, तो थोड़ा सोच समझ के। सो गाइस, ये सही तरीका है इसे लॉक करने का चेसिस के अंदर डाल के, क्योंकि हम इसे खोलने वाले इस डायरेक्शन में। सो मैं आपको एक डेमो दिखाता हूँ खोलने का। पहले मैं इसे प्रॉपर सेट कर लूँगा। ओके, सो इट इज़ बिन लॉक प्रॉपरली। ये प्रॉपर लॉक हो चुका है। अब मैं इसे इजीली खोल सकता हूँ। खुल गया गाइस, खुल गया। ज़्यादा मजदूरी नहीं करनी पड़ी। काफ़ी लोकली मैकेनिक्स है, पहले मैं भी कर चुका हूँ ये चीज़, क्योंकि मेरे पास प्रॉपर साधन या टूल नहीं होने के। तो हम लोग क्या करते थे, ये स्क्रू ड्राइवर यहाँ गियर में लॉक करते थे, लेकिन अभी इस बाइक में स्क्रू ड्राइवर लॉक करके भी बीच का पंजा घूम रहा था। तो जो बेल यूनिट है, क्लच यूनिट है, उसे लॉक करने के लिए ये टूल ज़रूरी है। अगर आपके पास ये टूल नहीं है तो प्लीज़ इसे ट्राई ना करें। डोंट ट्राई दिस एट होम इफ़ यू डोंट हैव दिस टूल, तंगड़ी पाना। तो तंगड़ी पाने से तो ये नट है। अब आती है तंगड़ी पाने की, तंगड़ी बाहर निकालने की बारी। अभी फिलहाल तो मुझे ये टूल वापस देके आना। अब इसके लिए लगेगा कूलर। ये है ऑयल पंप। ये ऑयल इंजन को रोटेट करता है नीचे से लेके पूरे इंजन में, ये सारे नसें इसकी जहाँ से ये रोटेशन होता है। फिर ये है हमारा गियर एंगेज सिस्टम। हम शिफ्टिंग वहाँ से करते हैं, लेकिन ये शिफ्टर शाफ्ट है, और ये शाफ्ट यहाँ से गियर एंगेज करता है। ये जो आप देख रहे हैं, ये आपकी गियर है। अभी मेरी गियर बाइक न्यूट्रल में है, जैसे न्यूट्रल पोजीशन, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, ऐसा ये पांचों गियर के आंकड़े हैं। और मेरा इंजन अगर आप देखेंगे, सो इट्स क्वाइट क्लीन, वेरी क्लीन, क्योंकि मैं इसे पहले से ही मोट्यूल पे मेंटेन करता आया हूँ। सो कोई स्लज टाइप का चीज़ नहीं है मेरे इंजन में। इट्स वेरी मच नीट एंड क्लीन। ये जो भी है ऑयल है। It's all about maintenance, how you maintain your engine and your engine components with good stuffs, good oil, not by HPCL oil which Royal Enfield put in your bike और उस पर 10,000 चलाने बोलते हैं।
ओके गाइस, सो विकी आ चुका है और विकी भाई अपने मेजरमेंट से अपनी कलाकारी कर रहे हैं। सो ये उनकी कलाकारी है जो क्लच में ऑयल फ्लो प्रॉपर बढ़ाने के लिए ड्रिलिंग करना है हमें। सो मेजरमेंट इज़ गोइंग ऑन। हाय गाइस, ऑल गुड? ऑल गुड। तबीयत सही है? अभी तबीयत ठीक है। क्या करेंगे भाई हम इसमें खड्डे करके? क्या बेनिफिट? ऑयल का फ्लो इंक्रीज होएगा, जो क्लच का जो फील है वो बेटर होएगा, क्लच बर्निंग कम हो जाएगा क्योंकि उसमें कांस्टेंट फ्लो इंक्रीज हो जाएगा, क्लच का बेल लाइट हो जाएगा तो इंजन रेव अच्छे से होएगा। तो फ़ायदे बहुत है। अभी देखो करके देखते क्या रिव्यूज़ है, बताएंगे फिर। रिव्यूज़ बताएंगे थोड़ा राइड वाइड करने के बाद। फिलहाल काम करते हैं। सो अभी हम प्रेशर प्लेट चेक कर रहे हैं और ये है मेरा ब्रांड न्यू क्लच प्लेट्स, क्लच असेंबली पूरा किट आया। इसका पार्ट नंबर है 6999, नहीं सॉरी, पार्ट नंबर है 888467 जो 783 रुपीज़ का है। सो ये कंप्लीट किट है जिसमें क्लच प्रेशर प्लेट और क्लच के स्प्रिंग्स और ये सिम वासेस जो आते हैं इसके, इसे पावर प्लेट है क्या बोलते हैं विकी सर? ये वो रिंग्स है इसके अंदर, कुछ कुशन रिंग्स है कुछ तो भी। तो ये कंप्लीट किट आती है 1700 रुपये की। तो ये कंप्लीट किट डालना ही बेटर है। तो इसमें भी हम लोग क्या करेंगे कि ये क्लच और प्रेशर प्लेट को ऑयल में डिप करेंगे बिफोर इंस्टॉलिंग। ऑयल में डिप करके प्रॉपर वेट कर लेंगे ऑयल वेट, और फिर हम उसे यहाँ पर इंस्टॉल करेंगे। और ये जो हमने ड्रिल की है बेल में मल्टीपल सब साइड से, सो ये सारी चीज़ें मेजरमेंट से हुई है। सो ये काम अपने से खुद से ट्राई करे, ख़राब ना करे। सो अभी क्लच को हम ऑयल लगा रहे हैं। ये है ब्लू ऑयल फॉर ब्लू चैसिस बाइक। इस ऑयल की खासियत अगले व्लॉग में आपको मालूम पड़ेगी, अभी नहीं बताऊंगा ये कौन सा ऑयल डाल रहा हूँ मैं। सो ये ऑयल का सारा कंटेंट आपको नेक्स्ट व्लॉग में देखने मिलेगा। ऑयल में डिप करते फिर बेल में डालेंगे, सेट करेंगे और चढ़ाएंगे, फिर दिखाते। सो ये दो सिम्स है, एक है फ्लैट और एक थोड़ा टेपर में है। सो ये फ्लैट वाली है वो जाएगी इसके अंदर, बेल यूनिट में अंदर जाके बैठेगी खाँचे में। फिर उसके ऊपर जो ये टेपर्ड है, थोड़ी कॉनिकल शेप में टेपर्ड है, सो ये बैठेगी इस तरह से उल्टा अंदर जाके। फिर हम सेट करेंगे क्लच प्लेट्स और प्रेशर प्लेट्स। कॉनिकल गलत डाला, सीधा खोलेगा। अच्छा, कॉनिकल ऊपर तरफ, ऊपर डायरेक्शन में। एक प्रेशर एक क्लच, एक प्रेशर एक क्लच। सो गाइस, ये जो लास्ट की क्लच प्लेट है, लास्ट प्लेट ये जो खाचा वाला जगह है, ये कॉर्नर का, उसमें ऊपर बैठेगा। बाकी सब सीधे नीचे जाएंगे, खाली ये एक है जो इस तरीके से बैठेगी और सेट हो जाएंगी। हो गई सेट? चलो डाल देते इसका। और ये रिंग। ओके गाइस, ऑल सेट, सब फिटिंग हो चुके हैं और अब मैं इसे लॉक करने जा रहा हूँ। ये जो बोल्ट्स है ये इजी नहीं है लगाना, तो मैंने क्या किया, दो लंबे
एलन बोल्ट लिए, जिसके माध्यम से इन दोनों को टाइट करके सेट कर लिया, फिर सब बोल्ट लगा दिए। अब मैं इसे टाइट करता हूँ। ये अपना तंगड़ी पाना लगा हुआ है। लेट्स लॉक हो गया। बस। सो गाइस, दिस इज क्लच कवर पैकिंग जो 1336 रुपीज़ की है और इसका पार्ट नंबर है 574306C। सो ये हुआ क्लच से महंगा पैकिंग। चलाने की मुर्गी भराने का मसाला, वो कहावत इस पे लागू होती है। सो ये पहली बार मैं इतना महंगा पैकिंग देख रहा हूँ, लेकिन जेन्युइन पार्ट है और क्वालिटी अच्छी होगी जो इतना पैसा दे रहे हैं हम तो अभी मैं क्या करूँगा, क्लच कवर पैकिंग लगाऊंगा। दिखाता हूँ कैसे लगाना है, इजी। इसे पेट्रोल से धो लिया है मैंने एकदम क्लीन करके। जहाँ से मेरी पैकिंग फटी थी वहाँ ये केसिंग पे चिपक गया था। और अगर ये प्रॉपर साफ नहीं होगा तो अगली पैकिंग भी प्रॉपर नहीं पकड़ेगी। सो एक ब्लेड लेकर के प्रॉपर साफ कर देना है इसे। ज़्यादा डीप नहीं खरोचेंगे तो ख़राब हो जाएगा। इसी के साथ में जो अगला व्लॉग होने वाला है वो होगा वुडलॉक की पर, क्योंकि मैंने अभी खोल दिया जब मेरा एक साइड इंजन का, तो मैंने सोचा कि वुडलॉक की जिसका वेरिएंट एयर होता है तो उसे भी चेंज कर लिया जाए सेम टाइम। तो भी नेक्स्ट व्लॉग में मैं आपको वो दिखाऊंगा ऐसे बैक टू बैक। तो ये 1 2 ऐसा थोड़ा सीरीज़ में डालेंगे। फर्स्ट व्लॉग में जो क्लच का हो रहा है, सेकेंड व्लॉग में वुडलॉक की का होगा, कैसे चेंज करेंगे, DIY स्टफ होगा। और उसके बाद ऑयल चेंज का होगा, वो भी DIY होगा। लेकिन ये DIY नहीं है जो मैंने अभी किया है। हाँ, इसमें अगर किसी को सिर्फ क्लच चेंज करना है, क्लच प्लेट्स और सब, तो ये सेम तरीका होगा। लेकिन जो R&D की है वो प्रोफेशनल्स के अंडर हो तो ज़्यादा बेटर है, बिकॉज बैलेंसिंग और उसका स्ट्रेंथ वेंथ बहुत कुछ चेक करना होता है, बहुत कुछ मेंटेन करना होता है। तो ये पैकिंग साफ़ हो चुका है, अभी पैकिंग नहीं, केसिंग साफ़ हो चुका है। देखते 1300 रुपये में क्या है। ओके, सो ये पैकिंग काफ़ी हार्ड है, स्ट्रॉन्ग है। सर्विस सेंटर वाले ने बोला कि मेटल पैकिंग होती है, लेकिन मेटल, शायद ये मेटल पैकिंग ही है। तो इससे ज़्यादा कुछ नहीं करेंगे, हम ग्रीस लगा के लगा देंगे। पहले बॉन्ड लगाया जाता था, 3 बॉन्ड और वो सब कैस्केट की जगह पर, लेकिन अभी बेटर टेक्नोलॉजी, बेटर थिंग्स, तो गैसकेट को ग्रीस लगाओ और लगा दो, सॉलिड पकड़ लेते हैं। बहुत संभाल के, पैकिंग फट नहीं जाए। हाँ भाई, सॉरी, थोड़ा रोड के बारे में बिल्कुल आइडिया नहीं था। अरे कोई बात नहीं, इतना बहुत दूर आप आए। बकवास रोड नहीं, उतना मैंने एक्सपेक्ट भी नहीं किया था कि इतना गंदा रोड होगा, और ऊपर से बारिश। एक अच्छा आज ट्रैफिक कम मिली होगी आपको। ट्रैफिक मुझे कहाँ पे मिली, मैंने जो आपको कहा, मैंने हाईवे से मैंने राइट टर्न लिया, अच्छा, जो सीमेंट का फ्लाईओवर ब्रिज के ऊपर का रोड है, बराबर, जो बालकुम से होके आता है, पवई लेक से। अच्छा, पवई से होते हुए आता है।
समझ गए। वहाँ उस पैच में पूरा ट्रैफिक लगा मुझे। वो नॉर्मल है ओके। ऑल टाइम, दिन बोलो रात बोलो ट्रैफिक रहती है वो। और कैसा होता है कि लाइक मुंबई में आने का कभी चांस नहीं मिलता, सो यहाँ का ट्रैफिक का कोई आइडिया नहीं है कि वो क्या है कैसे। 2 मिनट पैकिंग हाँ, लगा yes, yes, take your time. एक्चुअली मुझे आपका एक रेफरेंस इससे भी मिला था, दैट शॉर्टेस्ट गाय। अभी रिसेंटली उसका हिमालयन का एक्सीडेंट भी हुआ था। बॉम्बे का ही है। नहीं, पुणे का। अच्छा हाँ, पुणे वाला जिसका राजमाची में एक्सीडेंट हुआ था। राजमाची शायद वो अभी तक वो गाड़ी मिली नहीं है उसको। अच्छा ऐसा भी है। पुलिस स्टेशन में ही है वो। ये बंदा तो मिल डॉक्यूमेंट्स क्लियर नहीं है उस गाड़ी के। अच्छा ऐसा प्रॉब्लम है। दो मिनट ब्लॉग एंड करता हूँ मैं यहाँ पे। ओके, सो पैकिंग को पूरा प्रॉपर ग्रीस लगा दिया है मैंने, और अब हम इसे इसकी जगह पर डालेंगे, जो कि इस तरह से। All good to go. Better to place this packing first. All set, everything is been done. पैकिंग बराबर जगह पर बैठ गई है। सो अब मैं इसे बोल्ट ऑन करूँगा, सब सेट कर दूंगा, फिर हम मिलेंगे अगले व्लॉग में, जिसमें मैं आप लोगों को बताऊंगा मैग्नेट कवर और वुडलॉक की जो मैं लाई है वो किस तरह से बैठेगी। वो DIY स्टफ होगा, फिर उसके बाद होगा ऑयल चेंज का। सो मिलेंगे गाइस अगले व्लॉग में। टिल देन राइड हार्ड, राइड सेफ, टेक केयर।